اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والقرآن الحكيم العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين اللهم إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألوكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بالضر لا تغني عني شفاعتهم شيء ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيك من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا ومنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمر وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كل مما تنبت الأرض من أنفسهم لا يعلمون وآية لهم الليل نسلق منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لله ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن لا حمل ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن يطعموا من لو شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تقولهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا
إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعاثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوا اليوم ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذ من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد
परवरदिगार आलम बहक़ विलायत मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम सूरह यासीन को मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के दरबार में नज़र फरमा, वहाँ से जो दरबार मोहम्मद व आले मोहम्मद से सवाब मिले। सैयद इफ्तिखार हुसैन रज़ीवी अलमारूफ चांद आतीस मरहूम अल्लाह मुकामहू मरखद मुनवरहू इब्ने सैयद जवार हुसैन रज़वी मरहूम अल्लाह मुकामहू की रूह अनवर के लिए मुख्तस फरमाए। आप हजरात से मारूज़ा है, एक मरतबा सूरह अलहम, तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर सैयद इफ्तिखार हुसैन रज़वी अलमारूफ चांद आर्टिस अल्लाह मुकामहू मरखद मुनवरहू इब्ने सैयद जवार हुसैन रज़वी मरहूम अल्लाह मुकामहू की रूह अनवर के लिए ईसाल फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहमानिर्रहीम। हुसैन शास्त हुसैन बादशास्त हुसैन दियास्त हुसैन दीपनास्त हुसैन सरदाद नदाद सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद शास्त हुसैन शहीद करबला वतन बाबा बयां करती थी ये सुगरा मेरे तशना दहन बाबा शहीद करबला बाबा अगर गदाई करके
आती तुम्हें, दो गज कफन, दो गज कफन बाबा शहीद करबला बाबा हसन को जहर पिलवाया तुम्हें तेगों से कटवाया मिटाया रफ्ता रफ्ता यूं नशाने पंजतन बाबा शहीद करबला बाबा। सल्लवात अला मोहम्मद व अला सल्लम अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद। आज भी ज़ैनब तेरा चेहरा तेरी आँखें भूल कब पाई हुसैन आज भी हाँ जलती रेत पर कोहनियों के बल में तेरी लाश तक आई हुसैन आज भी चलता देख कर फिर किसी मुश्किल में घिर कर मैं ना घबराई हुसैन आज भी आंसू न टपका आंख पथराई हुसैन आज भी अब्र ने एक बूंद पानी अब्र ने एक बूंद पानी की ना बरसाई हुसैन आज भी
زینب کی آتی ہے سدا بھائی حسین ذکر غم حسین سے محفل سجی رہی گل ہو گیا چرا گل ہو گیا چرا اکبر کے بعد دلکشی رہی لیلا تما لیلا تما اشک غمِ حسین سلا روما ہٹائے گئے مگر عباس نا عباس نا عباس لینی زینب کو دیکھ کر اللہ کیسے قیامت اللہ جانے کیسے قیامت جب نوجوان پسر شہیدی سے جدا ہوا روشن قمر سپہرے بری سے
जुदा हुआ नूर नजर इमामी मुबी से जुदा हुआ लगतेज गर्दन लगतेज गर्दन दिल दाग हो गया दिलो जाने बतूल का घर बेचरा हो गया घर बेचरा हो गया दिल और जख्म खंजरी फौलाद अल्लमा वो इस तेराबे कातिरे नाशाद अल्लमा वो इसके सोदरो हुसैन अलैहिस सलाम के लाई हरम सरा में बहन हाथ थाम के थर्रा रहे थे पाँव शहे तशना काम के सरदोज पर्दा शहीद का देने को आए हैं किस किस के दागात जिगर पर उठाए हैं पीटे हैं खाक उड़ाए हैं आंसू बहाए हैं ये हम शब को जो आना न हो इधर जिद करके रोयो ना हमें चाहती हो गर पहले पहल गया शबे पुर कते पिना सो रहे जोड़ के बोली वो तशना का बतलाइए मुझे के यतीमी है किसका नाम आँखों से खून बहा के ये कहने
जिंदगी माँ भूल जाएगा भूल जाएगा ये दर्द पूछो कुछ ये मुसीबत अजीम है मर जाए जिसका बाबो मर जाए जिसका बाबो बच्चा यतीम है सलवात सोजा लब तक आई अश्के ना आने को है जोश में नूरे आए थे तो बने होने वाली थी तो
भेजा पड़े हैं
शाह की लाडली जब खैदिए जिंदान हुई रोई घबरा खैद खाने की घुटन मौत का सामान हुई जाने लगता सूम की बे जानुई कि लाश शबीर की मक्तल में तड़ा जा की सदा आती थी अब मुझे को इसकीना नहीं कहता बाबा अरे खैदी कह मुसीबत तुमसे क्या कहूँ अपने तमाचों की शिकायत तुमसे अरे सुनती हूँ दादी ने खा सुनती हूँ शीर से अंदाजा किया था मैंने अरे आपका चेहरा तो पहचान लिया था मैंने आप पहचानोगे कैसे मेरा चेहरा चेहरा बाबा आप थे दूर तो मैं सारे अरे सितम सहती रही रो पड़ी को शिमर ने मारा बाबा कैदी कहता कोई
महसूस दम हाथ भी मैंने लगाया नहीं दादी की कसम। अरे देना चाह था मुझे लोगों ने सदका सदका बाबा उस घड़ी ढूंढ रही थी मैं चचा जान का सर। क्या बताओ के क्या गुजरी तेरी बेटी पर। अरे मुझको जालिम ने मुझको एक सलवात बाबा जी वाले इल्तिमास है मोमिनीन से कि एक सूरह फातिहा सैयद इफ्तिखार हुसैन रजवी अलमारूफ चांद आर्टिस्ट इब्ने सैयद जव्वार हुसैन रजवी मरहूम और तमाम मरहूम मोमिनीन मोमिनात के लिए। एक बुलंद तरीन सलवात और मुतवज्जे है मोमिनीन तो आपकी खिदमत में ज़िक्र का आगाज़ करें। जैसी आपकी तवज्जुहात है उसके एतबार से थोड़ा सा मजलिस में करीब आ जाइए ताकि जिक्र का आगाज़ हो एक सलवात पढ़ते हुए मोमिनीन सामने। इस फर्श पर आपको सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कोई सोशल गैदरिंग नहीं, ये रिलीजियस गैदरिंग है। मजलिस हुसैन ऐसा दायरा है कि जहाँ पर दुनियावी तमाम परेशानियाँ बाहर रह जाती। لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قصرت عن رؤيته ابصار الناظرين وعجزت عن نعته اوهام الواصفين صلي على محمد واله الطاهرين ولعنة الله على اعدائهم وقتلتهم اجمعين من يوم نهاد إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم فرمایا صاحب اعظم الدرجات الفاضل نے फरमाया मालिक मौजिज़नुमा अंदाज ने फरमाया मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली मौलाए कायनात के ये अल्फाज उस दुआ में से है जिस दुआ को मौला ने कुमैल को तालीम दी।
اور اس سے قبل جبکہ اس دعا کو پڑھتے ہوئے خضر اپنے مصلے کو پانی پر بچھایا کرتے تھے، کیا بات ہے، لیکن علی کے تعلیم دے دینے کے بعد اس دعا کا نام کمیل کے نام سے مشہور ہو گیا، اور ساری دنیا میں یہ دعائے کمیل ہے۔ روایت نے لکھا کہ شب برات بسرے کے ہنگام کے بعد 14 شعبان کی جب رات آئی تو کمیل اس شب کی تاریکیوں میں علی کو ڈھونڈنے کے لیے نکلا، اور ڈھونڈتے ہوئے تلاش کمیل تمام ہوئی جب مسجد بصرہ میں مولا کائنات کو پایا، اور دور سے جب غور سے سنا تو علی مناجات کر رہے تھے، اور زبان علی پر یہ الفاظ تھے کہ اللہم انی اسألک برحمتک التی وسعت کل شیء۔ الفاظ کی بلندی، الفاظ کی پاکیزگی کو جو کمیل نے سنا تو حیرت میں پڑ گئے، علی کے قریب آئے اور پوچھا، یا علی یہ آپ کون سی دعا پڑھ رہے ہیں؟ تو علی نے کہا، کمیل یہ وہ دعا ہے کہ جسے پڑھ کر خضر نے اپنے مصلے کو پانی پر بچھا لیا۔ یعنی الفاظ کی تاثیر یہ ہے کہ پانی جو آپ کو چلنے کا سہارا نہیں بنتا، لیکن اس الفاظ کی بلندی یہ ہے کہ انسان چاہے تو دعائے کمیل کے ذریعے سے پانی پر چلے، یا چاہے تو ہواؤں میں اڑے۔ اب پڑھنے والے کو وہ خلوص چاہیے، اب پڑھنے والے کو وہ یقین چاہیے۔ الفاظ کی بلندی میں کوئی کمی نہیں ہے، الفاظ اتنے بلند ہے کہ آج تک اس کے حق کو ادا کرتے ہوئے پڑھنے والوں کو تلاش کر رہے ہیں۔ علی نے کمیل سے کہا، کمیل میں تمہیں یہ سکھائے دیتا ہوں اور تم اسے یاد کر لو۔ اور پوری دعا کمیل نے یاد کی اور دنیا میں سب کو سکھایا، اور پھیلتے پھیلتے 1400 سال کا سفر طے کرتے ہوئے وہ دعا یہاں تک آ گئی۔ مولا نے کہا، کمیل دیکھو اس دعا کو پہچانو، اس دعا کی عظمت کو سمجھو، اس کی بلندی کو نظر میں رکھو۔ تم ہر شب جمعہ پوری کوشش کرنا کہ اس دعا کو ہفتے میں، ہر شب جمعہ ہفتے میں کم از کم ایک مرتبہ ضرور پڑھو۔ اور کہا کہ اگر تم سے وہ نہ ہو سکے تو ایسا کرنا کمیل کہ اس دعا کو کم از کم مہینے میں ایک مرتبہ ضرور پڑھو۔ کہا اگر وہ ممکن نہ ہو تم سے تو اس دعا کو سال میں ایک مرتبہ ضرور پڑھو، اور اگر ویسا بھی نہ ہو سکا تو اس دعا کو کم از کم ایک مرتبہ اپنی پوری زندگی میں ضرور پڑھو۔ تو مطلب علی نے اس کی عظمت و تاکید بتائی۔ اب بدبخت ہے وہ انسان کہ جس نے اپنی پوری سوان حیات میں ایک مرتبہ بھی دعا کمیل نہ پڑھی ہو، ہے نا توجہ آپ کی۔ اس دعا کا یہ فقرہ، یعنی دعا کے شروعاتی جملوں میں جہاں مولا نے دعا کرنے والے کی کیفیت کا ذکر کیا اور فرمایا، اللہم انی اتخرب الیک بذکرک، توجہ رہے آپ کی۔ ایک بندہ دربار پروردگار میں حاضر ہوا، لیکن اس دعا کی کیفیت کا یہ جملہ کہ اللہم انی اتخرب، اے میرے پروردگار میں تیرا قرب چاہتا ہوں، تو جو ہے نا، یعنی بندے کی کیفیت کہ جب ایک انسان، ایک بشر دنیا میں جی رہا ہے، اور دنیا میں جب اس نے یہ دیکھا کہ دنیا کیسی بے وفا ہے اور دنیا کیسے منہ پھیر لیتی ہے، اور عالم و مصائب کے اوقات میں کیسے ہر کوئی اس کا ساتھ چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اور ہر کسی کے اپنی طرف سے منہ موڑ لینے کے بعد کسی بندے کو اپنی تنہائی اور مجبوری کا احساس ہونے لگتا ہے،
कि मैं कितना आजिज, कितना मजबूर और कितना अकेला हो गया हूँ। तो वैसे आलम में जहाँ उसका दिल टूट गया, जहाँ उसका ज़मीर बैठ गया और दुनिया ने उसे अकेला छोड़ दिया, वैसे आलम में उसे याद आती है उस ज़ात की जो हर सूरत हाल में उसकी रगे जाँ से ज़्यादा करीब है। वैसे आलम में उसे जब यह एहसास होता है कि भले ही हर किसी ने मुझसे मुंह मोड़ लिया हो, बावजूद इसके कि मैंने उनके साथ नेकियां की है, बावजूद उसके कि मैंने उनके साथ अच्छाइयां की है, बावजूद इसके कि मैंने उनकी तरफदारियां ली हैं, उसके बावजूद भी जब सब ने मुझे छोड़ दिया हो, तो ऐसे आलम में भी वो मेरे साथ है मैंने जिसकी नाफरमानी की है, वो मेरे साथ है जिसकी नेमतों का मैंने शुक्र अदा नहीं किया, वो अब भी मेरे साथ है जिसकी बंदगी के हक को मैंने अदा नहीं किया। और ऐसे आलम में तवज्जो है, देखिए अली ने कुमैल को क्या सिखाया, यानी अली की तालीम की कोई क्या तारीफ करे कि अली ने बंदगी का रंग क्या है वो दिखाया। और बंदगी का रंग, बंदा होना क्या होता है, ये सिवाय अली के कोई और नहीं समझा सकता था। वो इसीलिए क्योंकि जिस पर रब का गुमान हो रहा हो वही बंदगी का इजहार कर सकता। बंदा होना क्या है, ये सिर्फ वही समझा सकता है कि जिसे देखकर उसके खुदा होने का गुमान हो जाए। तो कुमैल को अली ने बताया कि देखो कुमैल, दरबार खुदा में हाजिर होने का सलीका क्या है, जहां हर तरफ से सब ने तुमसे मुंह मोड़ लिया, तो ऐसे आलम में एक टूटा हुआ आजिज़ व मजबूर बंदा दरबार खादिर व खदीर में हाजिर हुआ। और इसके बाद देखिए वसाइल के बाद आप वो सिलसिला देखिए कि कैसे अली ने अल्फाज बिठाए। पहले 10 वास्ते हैं, पहले 10 वास्ते, आपने दुआ शुरू की कुमैल की, तो आपको पहले 10 वसीले हैं। पहला अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिरहमतिका अल्लती वसियत कुल्ल शय, ये है पहला वसीला। ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तेरे दरबार में सवाल करने आया हूँ, तेरी उस रहमत के वसीले से जो हर शय को घेरे हुए है। क्या अंदाज है, क्या अल्फाज है, यानी ऐ मेरे परवरदिगार अल्लाहुम्मा इन्नी, इन्नी कौन, इन्नी मतलब मैं, जबकि अना मतलब मैं। लेकिन अली ने कुमैल को ये नहीं सिखाया कि कहो अल्लाहुम्मा अना अस्अलुका, क्यों, क्योंकि जब कोई अना कहता है तो उसमें तकब्बुर की थोड़ी सी छलक होती है। और अली ने कहा कुमैल खबरदार, उसके दरबार में तकब्बुर की छलक ना आने पाए, लिहाजा अपने आप को अना ना कहना बल्कि उसके दरबार में आजिजी से कहना अल्लाहुम्मा इन्नी, यानी कि मैं, यानी कि मैं, ऐ मेरे परवरदिगार मैं हाजिर हुआ हूँ तेरे दरबार में सवाल करने के लिए। बिरहमतिका अल्लती वसियत कुल्ल शय, तेरी उस रहमत के वसीले से सवाल कर रहा हूँ जो हर शय से वसी है। हर शय से वसी है, यानी कोई चीज नहीं है ऐसी जिस पर तेरी रहमत न हो। तेरी उस रहमत का वास्ता, मेरे सवाल को सुन ले, है ना। वबी खुवती कल्लती कहर तबिहा कुल्ल शय, वबी जबरूती कल्लती गलब तबिहा कुल्ल शय, वबी इल्म कल्लती अला कुल्ल शय, वबी वजह कल बाकी बाद फनाए कुल्ल शय, वबी अस्माए कल्लती मला तरकाना कुल्ल शय। एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक 10 वास्ते दिए, एक के बाद एक 10 वास्ते दिए, और उसके बाद सवाल शुरू हुआ बंदगी। और सवाल शुरू हुआ, क्या सवाल है, पहले उसे खिताब किया, या नूरो या खुद्दूस या अव्वल अल अव्वली या आखिर अल आखिरी, परवरदिगार को पुकारा। पहला सवाल, क्या क्या चाहता है, मेरे पास क्यों आया है, मेरे दरबार में क्यों हाजिर हुआ है, बता तेरा इरादा क्या है।
तो पहली चीज उसने क्या कही, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली अज़्ज़ुनूब अल्लती तहत कौलैसम, ऐ मेरे परवरदिगार मैं चाहता हूँ कि तू मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो तेरे और मेरे रिश्ते को कमज़ोर कर रहे हैं। बात वाज़े, यानी सलीका देखिए कि सबसे पहले जब वसाइल का तस्करा किया और परवरदिगार की पाकीज़गी का जिक्र किया, उसके बाद अली ने कुमैल से कहा, कुमैल याद रहे सबसे पहले एक बंदे को ये चाहिए कि अपने रब के दरबार में अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करे, अपने आप को गुनहगार तसव्वुर करे, तस्लीम करे, एतराफ़ करे कि बुरा है ना। तवज्जो आप, अब इसके बाद यानी इसके बाद का ही जुमला शुरू जहाँ हुई दुआ कुमैल, इसमें मौला ने कहा कि अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रबो इलैक, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरा खुर्ब चाहता हूँ। और जो है आपकी देखिए, खयामत है खयामत, ऐसा ना हो कि इंसान अपने जहन को यहाँ वहाँ सोचते हुए अल्फाज अली सुने। ये अल्फाज की बुलंदी का वो आलम है कि इन अल्फाज के सहारे से आसमान खड़े हुए हैं, इन अल्फाज में गहराई इतनी है कि जिस गहराई में समंदर डूब जाए, इनका इस्तेहकाम वो है कि जिसके सहारे से पहाड़ अपने मकाम पर खड़े रहना सीखते हैं, ये अली के अल्फाज है कि जिसके आगे इंसान को अपना दिल निकाल कर रखना है। क्या सलीखा कुमैल को कहा और कुमैल से कहा कि कुमैल कहो अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रबो इलैक, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरा खुर्ब चाहता हूँ। तवज्जो रहे बहुत ज़्यादा, बंदे ने क्या कहा, बंदे ने कहा कि क्या चाहिए तुझे, जब दुनिया से हार कर हर तरफ से थक हार कर जब मायूस होकर आया है मेरे दरबार में, तो मुझे बता तुझे चाहिए क्या, क्यों आया है। तो बंदा जवाब दे रहा है कि परवरदिगार मैं दौलत की हसरत लेकर नहीं आया, मैं जाहो हशम की हसरत लेकर नहीं आया, मैं दुनियावी जायदाद या चीज़ों की हसरत लेकर नहीं आया, बल्कि मैंने जब दुनिया की हकीकत को देख लिया है कि क्या है, जब मैंने दुनिया की हकीकत को देखा है, क्यों, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आता था, मुझे कभी समझ में नहीं आता था, अली का वो जुमला कि जहाँ मकाम ज़िखार पर जब अपनी जूतियों को टाक रहे थे, अपने हाथ से जब अपनी जूतियों को टाक रहे थे और खिलाफत का सवाल लेकर जब सवाल ही पहुँचा, तो अली ने कहा कि दुनिया पर हुकूमत से ज़्यादा मुझे मेरी ये जूतियाँ अजीज़ है। क्या कहने या अली, क्या तेरी शान व अजमत है। अली ने ये नहीं कहा कि मुझे दुनिया की जायदाद से महबूब, दुनिया की नेमतों से महबूब, नहीं, देखिए अल्फाज सुनिए, अली ने कहा कि मुझे दुनिया पर हुकूमत के बदले, यानी अली से ये नहीं कहा गया कि आप दुनिया के गुलाम बन जाइए या जायदाद ले लीजिए या चीज़ों को लेकर उसमें खुश रह के सवार कर, नहीं, बल्कि दुनिया पर हुकूमत कीजिए। अली ने कहा यह दुनिया इतना पस्त मकाम है कि जहां हुकूमत करने से बेहतर मैं अपनी जूतियां संभाल लूं। तो यह हमें समझ में नहीं आता कि अली ने क्या कहा, कैसे, क्यों ऐसे दुनिया से मुंह मोड़ा, लेकिन जब दुनिया ने अपना असली चेहरा हमें दिखाया तो हमें समझ में आया। तो अब बंदे ने नहीं कहा कि कोई चीज चाहिए, मैं दुनिया की कोई चीज़ नहीं चाहता, पर कहा फिर क्या चाहता है, कहा अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रबो इलैक, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरा खुर्ब चाहता हूँ, मैं तेरा खुर्ब चाहता हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए सिवाय इसके कि तू मुझे अपने से करीब कर ले। है ना, खुर्ब का क्यों भाई, तवज्जो रहे बहुत ज़्यादा, ये दुआ कुमैल, खुर्ब क्यों, देखिए अल्लाह से दूरी और अल्लाह से खुर्बत, ये दो चीज़ें हैं, बावजूद इसके कि न वो दूर होता है और न करीब, उसकी शान उसकी तौहीन, दूर अगर हो या करीब अगर हो तो मतलब ये है कि
मकान में आ गया, और जब मकान में आ गया मकान उस पर गालिब हो गया, और अगर कुछ भी उस पर गालिब हुआ तो वो मगलूब हो गया, जब वो मगलूब हुआ तो मजबूर हुआ, जो मजबूर हुआ तो समझ बाकी ना रहा, और जो समझ नहीं है वो खुदा नहीं होता, है ना। लेकिन बंदा क्या कह रहा, अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रब, मेरे परवरदिगार मैं तेरा खुर्ब चाहता। तो मेराज का ज़िक्र किया कुरान ने, और एक कैफियत बयान की सूरह बनी इसराइल में, आपकी खिदमत में अर्ज़ है, इरशाद हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। काबिल तस्बीह है वो ज़ात जिसने अपने बंदे को रातों रात सफ़र पर बुलाया, मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक, ऐसा मकाम के जिसके अतराफ में हमने बरकतें रखी है ताकि उसे अपनी निशानियों को दिखाए, है ना। मेराज का मकसद बयान हुआ, मतलब खुर्ब इलाही में क्या है, बारकना हौलहू, कि उसके हौल में उसके अतराफ में बरकतें नेमतें अजमतें आफियतें बुलंदियाँ अखलाक किरदार ईमान यकीन ये सारी अजीम तरीन चीज़ें उसके हौल में हैं। तो अब बंदा कह रहा है कि परवरदिगार मैं अब एक एक करके मांगूंगा तो कितना वक्त निकल जाएगा, लिहाजा मैं चाहता हूं कि मैं तेरे खुर्ब में दाखिल हो जाऊं ताकि हर चीज़ मुझे मिल जाए, मैं तेरे खुर्ब में दाखिल हो जाऊं। अब आप अपने मुकद्दर को अपने नसीब को सलाम करिए, क्योंकि दुआ ने क्या जुमला कहा, अजीब जुमला का, ठीक है तू खुर्ब चाहता है मेरा, तो ऐसा तो नहीं है कि तू आकर मेरे बाजू बैठ जाए, क्योंकि मैं जिस्म नहीं हूं तो तू मेरे करीब कैसे आएगा, है ना, है कि नहीं। शुरू हुआ दिन, मोमिन अपने बिस्तर से उठा और वजू के बाद नमाज फजर के लिए खड़ा हो गया, अभी सुबह शुरू हो रही, अभी दिन शुरू हो रहा है, पहला काम नियत नमाज खुरबतन इलल्लाह, कि अल्लाह का खुर्ब हासिल हो जाए। अगर माह मुबारक है तो साथ ही साथ रोजे की नियत कि रोजा रखता हूं पर बड़े खुरबतन इलल्लाह ताकि तेरा खुर्ब हासिल हो जाए। इरादा किया उसके घर की ज़ियारत का आता हूं तेरे घर को, तेरे घर की तरफ खुर्बतन इलल्लाह, ये ज़कात ये सदका ये नेकियाँ ये सारी चीज़ें का क्यों, का खुर्बतन इलल्लाह, का जो कुछ भी कर रहा हूँ परवरदिगार सिर्फ इसीलिए ताकि तेरे करीब आ जाऊँ, का करीब तो करीब आएगा कैसे मेरे, मैं कहीं हूँ क्या जो तू वहाँ आ जाए कि मुझसे करीब हो गया, क्या आसमान पर उड़कर आ जाएगा कि जहाँ मैं बैठा हुआ हूँ मेरे करीब हो गया, या मैं कहीं हूं कि मेरे पहलू में आकर बैठ गया और करीब हो गया, आखिर तू मेरे करीब होगा कैसे, आखिर तू मेरे करीब होगा कैसे। तो मौला ने कुमैल से कहा कि कुमैल नियतें तो रोजाना होती है सुबह शाम खुर्बतन इलल्लाह, लेकिन अभी इंसान को शऊर नहीं है कि उसका खुर्ब कहां है, तो अब हम तुम्हें बताते कि उसके कुर्ब हासिल करने का तरीका क्या है। अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रबो इलैका बिज़िक्रिक, दुआए कुमैल में अली ने कहा कि कुमैल अल्लाह का कुर्ब हासिल करो उसके जिक्र से। नहीं नहीं तवज्जो नहीं किया आपने, अल्लाह का कुर्ब हासिल करो उसके जिक्र से। तो अब बंदे ने बंदे को समझ में आया कि अच्छा ठीक है, अगर हम उसके करीब जाना चाहें, अगर उसका खुर्ब हासिल करना चाहें तो हमें उसका जिक्र करना होगा। तो अब जब बात आई उसके जिक्र की तो बंदा हुआ परेशान
कि कैसे उसका जिक्र करे जिसका वजूद अल्फाज से पहले से मौजूद है, और कैसे उसे बांधे लफ्जों की नजाकतों में जब उसकी जात इन सब चीजों से बुलंद है। मुरसल आजम ने सबकी इमदाद फरमाई और इस बात को आसान किया और फरमाया ज़ैनो मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी तालिब। मुज़य्यन करो, मुज़य्यन अपनी मजलिसों को जिक्र अली इब्न अबी तालिब से। लिअन्ना मुरसल आज़म ने आगे फरमाया लिअन्ना ज़िक्रुहु ज़िक्री व ज़िक्री ज़िक्रुल्लाह व ज़िक्रुल्लाह इबादा, वो इसीलिए क्योंकि अली का जिक्र मेरा जिक्र है, मेरा जिक्र अल्लाह का जिक्र है और अल्लाह का जिक्र इबादत है। तो बात समझ में आई कि जिक्र खुदा से हमें उसका खुर्ब हासिल होता है और जिक्र खुदा कोई चीज नहीं है सिवाय इसके कि वह जिक्र अली हो। तो अब अगर आजादार किसी मजलिस में बैठा हुआ है तो किसी इंसान के बिछाए हुए फर्श पर नहीं बल्कि अर्श परवरदिगार में बैठा हुआ है। अब अगर फर्श अज़ा पर बैठा हुआ है जहां अली का जिक्र हो रहा है तो ये जिक्र अली और ये इंसान का जमीन पर बिछाया हुआ फर्श नहीं है। अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रबु इलैका बिज़िक्र, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरा खुर्ब चाहता हूँ तेरे जिक्र के जरिए से। क्या कहने या अली, कुमैल यानी कुमैल की क्या किस्मत और क्या तकदीर है, क्या मकाम कुमैल ने पाया। अली ने कहा कुमैल यूं बोलो, यूं कहो और यूं इसका खुर्ब चाहो। का उसका खुर्ब, का कैसे, का उसका खुर्ब अली के जिक्र से। अब जिसके दिल में अली की याद है और जो है ना, क्योंकि जिक्र किसे कहते हैं, जिक्र यानी क्या, जिक्र यानी ऐसे कुछ बोलने को नहीं कहते। देखिए जिक्र खैर माना में बोलने में भी आता है लेकिन जो हकीकी माना जिक्र के आपके जहन में सुबह शाम आखिर किसकी याद चलती है, जिसे इंसान अपने बातिन में याद करते रहता है और उसी के बारे में सोचते रहता है उसे कहते हैं जिक्र कर रहा है। जिक्र यानी जबान से बोलने को नहीं कहते, मना आते हैं जबान से बोलने में भी जिक्र के, लेकिन जिक्र के माना है कि दिल में किसकी याद बसी हुई है। तो मौला ने कुमैल से कहा कि कुमैल तुम अल्लाह का खुर्ब चाहो उसके जिक्र के जरिए से, यानी अल्लाह का खुर्ब चाहो अली के जरिए से। तो अब जिसके दिल में अली की याद सुबह शाम रहती है, जिसके दिल में सुबह शाम अली की याद रहती है वो कभी अल्लाह से दूर ही नहीं होता। इंसान का शरफ है, इंसान की इज्जत, इंसान की आबरू है जिक्र अली, क्योंकि अगर अली की तालीमात से हटा तो इंसान जानवर से बदतर मखलूक का नाम है। यही जानवर से बदतर मखलूक फरिश्तों से अफजल हो जाती है उस वक्त जब उसके दिल में अली का जिक्र बैठ जाता है, है ना। तो अब बात समझ में तो आई कि अल्लाह का खुर्ब जिक्र अली से होता है। बात अब समझ में आ गई कि अल्लाह की जो खुर्बत है वो हासिल
अली के जिक्र से होती है। तो अब जब आपको पता चल गया कि खुर्बतन इलल्लाह क्या है, तो आप क्या सोच रहे हैं कि नमाज पढ़ता हूँ खुर्बतन इलल्लाह, रोज़ा रखता हूँ खुर्बतन इलल्लाह, हज करता हूँ खुर्बतन इलल्लाह, ज़कात दे रहा हूँ खुर्बतन इलल्लाह। आप चाहे कुछ भी करो, अगर उसमें अली नहीं है तो कभी क़ुर्ब खुदा हासिल नहीं होगा। फरमाया मुरसले आज़म ने कि कोई बंदा नूह की 2500 साल इबादत करे, कोहे ओहद जितने बड़े पहाड़ जितने सोना राह खुदा में दे, और अपनी सवाने हयात रोज़ेदारी और शब्बेदारी में गुजार दे, सफ़ा और मरवा के दरमियान में सही करते हुए मज़लूम कत्ल हो जाए, और अगर मुहिब अली न हुआ तो उसे जन्नत की बू तक नहीं आएगी। ये क्यों या रसूल अल्लाह, ऐसी नाइंसाफी, सारी जिंदगी गुजार दी है इबादत में लेकिन फिर उसे जन्नत की, ऐसी बात क्यों है? कहा वो इसीलिए क्योंकि इबादत होती ही नहीं उस वक्त तक जब तक के अली की राह इख्तियार न की जाए। अब आप पढ़ रहे होंगे नमाज रोज़े हज ज़कात जो भी कर रहे होंगे, कुछ भी आप कर रहे होंगे, अगर वो अली की तालीम नहीं है तो वो शैतान की पैरोकारी के सिवा कुछ चीज़ नहीं है, है ना? तवज्जो आप एक 5 मिनट और ले, हालांकि बात करनी थी तीसरे जुमले पर, एक बुलंदतरीन सलवात पर। दुआया कलिमात का ये पहला मिसरा जो मौला ने कहा कि अल्लाहुम्मा इन्नी तखर्रबो इलैका बिज़िक्रिक, दूसरा मिसरा इसके बाद कुमैल से अली ने कहा व अस्तश्फिउ बिका इला नफ्सिक, और ए मेरे परवरदिगार तो क्या चाहता है? उसने कहा मैं तेरा खुर्ब चाहता हूँ, तेरे जिक्र के ज़रिए से आया हूँ। कहा और क्या चाहता है? व अस्तश्फिउ बिका इला नफ्सिक, और मैं तेरी शिफात चाहता हूँ। क्या बात है? और मैं क्या चाहता हूँ? तेरी शिफात। क्या कहने, यानी दुआ का जो सलीखा अली ने बताया है, अगर इंसान सजदे में सर रख कर अपनी हयात गुजार कर आखिरी सांस से पहले अपनी गर्दन कटा कर सर काट ले तो इन दुआ या कलिमात का शुक्र अदा नहीं कर सकता। जो सलीखा अली ने बताया है कि ऐसे दुआ करो उसके दरबार, क्या चाहता है? वास्तश्फे ओबे का, और मैं तेरी शिफात चाहता हूँ। यानी अली ने कहा मांगो, अगर दरबार खुदा में मांगने के लिए गए हो तो मांगो कोई ऐसी चीज जो इतनी जामे हो कि दुनिया और आखिरत में फिर कभी दोबारा तुम्हें कुछ मांगने की जरूरत ना पड़े। का ये क्या मांग रहे हो? मुझे जायदाद चाहिए, मुझे दौलत चाहिए, मुझे दुनिया चाहिए। का क्या मांग रहे हो? यानी तुम्हारी जिंदगी 60 साल, बात के समझने समझने तक हो गए 30 साल, और अब वो सलीखा वो सारी चीजें सामने आने तक हो गए 35 साल। 35 साल में आने के बाद मांग रहे हो उस चीज को जिसे 15-20 साल में छोड़कर चले जाना है। अली ने कहा अजीब अखल है तुम्हारी, जबकि तुम्हें हमेशा रहना है तो तुम मांगते कोई ऐसी चीज जो हमेशा तुम्हारे पास हो। यानी अली ने इंसान की अक्ल का गोया उसकी उसके अहमक होने की दलील कि तुम कितने दीवाने हो, क्या मांग रहे हो? का ऐसी चीज जो 2 दिन में छोड़कर चले जाओगे, और उसका भी भरोसा नहीं कि कब हाथ से निकल जाए या कब आप यहाँ से निकल जाए, कोई भी भरोसा नहीं कब आगे जा रहे। कब मांगो तो कुछ ऐसा जो दुनिया में तुम्हारे साथ हो, खबर में तुम्हारे साथ हो, उठते वक्त तुम्हारे साथ हो, हिसाब के वक्त तुम्हारे साथ हो, पुल के वक्त तुम्हारे साथ हो, जन्नत में तुम जाओ तो तुम्हारे साथ हो।
मांगो कोई ऐसी चीज जो हमेशा रहो। कुमैल ने पूछा क्या चीज है वो या अली। अली ने कहा कुमैल कहो कि परवरदिगार मैं तेरी शिफा चाहता हूं कि तू मेरे हक में बोले। शिफात खुदा की, कितना बड़ा जुमला है। यानी मैं ये चाहता हूं कि तू मेरे हक में बोले, जबकि इस हकीकत को मंजिल यकीन पर देख चुका हूँ कि मैं हरगिज़ भी इस काबिल नहीं हूँ कि तू तो क्या तेरा कोई बंदा भी मेरे हक में बोले। मैं हरगिज़ उस काबिल नहीं, लेकिन एतराफ़ मैंने गुनाहों का किया, अपनी हालत को मैंने देखा, लेकिन अब मैं चाहता ये हूँ कि तू मेरी शिफात कर दे। है ना, अल्लाह की शिफात। अब क़यामत के दिन अगर किसी के लिए अल्लाह कहे कि ठीक है इसे छोड़ दो, ठीक है इसे जाने दो, ये अच्छा बंदा है, तो अगर अल्लाह ये कह दे किसी के लिए तो वो तो जन्नती हो गया, साहिब फिरदौस हो गया। मलाइका, अम्बिया, मोमिनीन, औसिया, मुत्तकीन सब की निगाहों में उसका इज़्ज़त और एहतराम। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने उसकी शिफात की, कहा कि अल्लाह ने कहा नेक बंदा है, इसका हिसाब ना लो जाने। यानी महशर के मैदान में बेहिसाब लोगों और मखलूक के आगे इंसान की इज्जत व आबरू का सामान है खुदा की शिफात। कि जहाँ उसकी शिफात के बाद जो सीना कुशादा होगा कि उसने मेरी शिफात की है, और जो खुशी खुशी आप सबके सामने जाएंगे कि भाई अल्लाह ने मेरे लिए बात की। तो अली ने कहा कुमैल ये चीज़ मांगो, वह अस्तशफे बिका, है ना, लेकिन उसकी शिफात, उसकी शर्त क्या है, उसकी शिफात किसे नसीब होगी, वो किसकी शिफात करेगा। है ना, जैसे हर चीज़ का कोई तरीक़ा है, तो इसका तरीक़ा क्या है। कुमैल से अली ने कहा वह अस्तशफे बिका इला नफ्सिक, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरे नफ्स के ज़रिए से अपनी शिफात चाहता हूँ। मैं तेरे ज़िक्र के ज़रिए से, मैं तेरे ज़िक्र के ज़रिए से तेरा क़ुर्ब चाहता हूँ, और तेरे नफ्स के ज़रिए से अपनी शिफा चाहता हूँ। तो अब चाहे ज़िक्र कहो अल्लाह का या नफ्स कहो अल्लाह की, अल्फाज बदल रहे हैं लेकिन बात उसी एक ज़ात की हो रही है। ज़िक्र खुदा भी अली है और नफ्सुल्लाह भी अली है। क्या कुमैल को दुआ सिखाई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अतखर्रबु इलैका बिज़िक्रिक व अस्तशफ़ु बिका इला नफ्सिक, परवरदिगार तेरा क़ुर्ब चाहता हूँ तेरे ज़िक्र के ज़रिए, और तेरी शिफा चाहता हूँ तेरे नफ्स के ज़रिए। यानी ज़िक्र खुदा भी अली है, नफ्सुल्लाह भी अली है, अली के ही ज़रिए से क़ुर्ब खुदा है, अली ही के ज़रिए से शिफात खुदा। तो अब जो अली का मुहिब है, ये उसकी शान और शौकत है जो अली ने बताई है, कि एक अली का मुहिब है जो मैदान महशर में लाखों के दरमियान में खड़ा हुआ है, और निगाह तौहीद ने उसके सीने में अली की मोहब्बत को देखा, तो अल्लाह ने आगे बढ़ के उसकी शिफात की कि इसे जाने दो। शिफात खुदा नफ्सुल्लाह के ज़रिए से, है ना। अब एक ये तीसरा जुमला, यानी इस सिलसिले का अगर आप दुआए कुमैल को गौर से देखें
तो अली ने दो दो तीन तीन मिसरे या चार चार मिसरे एक एक मौजू के हिसाब से रखे, तो ये उन्वान तीसरे मिसरे पर ख़त्म होता है। जैसे वो दस वसीलों का सिलसिला उस दसवें वसीले पर ख़त्म हुआ, फिर अल्लाह की तारीफ़ शुरू हुई, या नूर या खुद्दूस या अव्वल अल अव्वलीन व या आखिर अल आखिरीन, फिर ये उन्वान वहाँ ख़त्म हुआ। फिर अल्लाह बंदे ने अपनी बख्शिश का सवाल किया, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिय ज़ुनूब अल्लती तख्तुर रजा तहबसु दुआ तुनज़िलुल बला तहतकुल इसम तुग़य्यिरुन निअम तुनज़िलुन निखम। छः मिसरे फिर अली ने मग़फ़िरत के रखे, और उसके बाद फिर सवाल का जो सिलसिला शुरू हुआ, इसमें ये तीन जुमले जिसमें से दो आपकी खिदमत में अर्ज़ हो गए कि तेरा खुर्ब चाहता हूँ तेरे ज़िक्र के ज़रिए, तेरी शिफात चाहता हूँ तेरे नफ्स के ज़रिए। ये तीसरा आखिरी जुमला अर्ज़ करते हुए मजलिस तमाम करते हैं, जिसमें मौला ने फरमाया व असअलुका, तवज्जो रहे कुमैल, यूँ सवाल करो कुमैल। कुमैल ने कहा बताइए मौला। अली ने कहा व असअलुका बिजूदिका अन तुदनियनी मिन खुर्बिक। अजीब जुमला है, अजीब यानी लफ्ज समझ में ना आए आपको कि क्या कह दिया अली ने, लेकिन इसमें एक खासियत क्या है, व असअलुका बिजूदिका, ऐ मेरे परवरदिगार और मैं सवाल कर रहा हूं तेरे जूद के जरिए से, तेरे जवाद होने के ज़रिए से। यानी जूद व आता मतलब आप जब किसी को देते हैं और देते हैं ऐसा देते हैं कि लेने वाला लेते लेते थक जाए, लेकिन देने वाला अपने हाथ को ना रोके, ऐसे देने वाले को जवाद कहते हैं, है ना। तो अल्लाह की ज़ात उसके अस्माए हुस्ना में एक है, वो जवाद है, यानी इतना देता है कि मखलूक को लेने से आर हो जाए, लेकिन देना उस पर कभी बार नहीं होता। तो अब यहाँ उसके उस जवाद होने की कैफियत को वसीला बनाया और एक चीज़ मांगी, कुमैल से कहा ये मांगो कुमैल। कहा बताइए अली क्या मांगूँ। अली ने कहा वह असअलुका बिजूदिका अन तुदनियनी मिन खुर्बिक, कि ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरे जूद से तेरे जवाद होने से मैं सवाल कर रहा हूँ कि तू मुझे अपने खुर्ब में दना अता कर, है ना, दना अता कर। ये लफ्ज़ है दना से बना तुद नियनी मिन खुर्बिक, और तेरे खुर्ब से दना। दना क्या चीज़ है, क्या है दना? तो दना के माना क्या है, यानी मीनिंग अगर आप डिक्शनरी में देखें, यहाँ से आहिस्ता आहिस्ता चलें कि भाई डिक्शनरी में दना क्या है। दना कहते हैं किसी के नीचे आने को, नीचे अगर कुछ हो तो उसे कहते हैं दना। इसी से बना लफ्ज़ अदना, अदना मतलब पस्त, नीचे, अदना छोटा। क्यों? क्योंकि दना है नीचे, है ना। जब वो दना के माना नीचे कहे, तो अगर कोई नीची गिरी हुई हरकतें करेगा तो उसे कहेंगे अदना, कहा भाई इसे नीचे का काम किया। ये मर्द है, और अगर कोई औरत हो जो गिरे हुए पस्त काम करे और नीचे गिर जाए और बदअखलाकी दिखाए, तो वैसी औरत को कहते हैं दुनिया। नहीं नहीं, तवज्जो नहीं किया। दना मतलब नीचे, अदना यानी नीचे गिरा हुआ मर्द, और दुनिया यानी नीचे गिरी हुई औरत। अब दुनिया औरत है इस बात में किसी को शक नहीं, क्योंकि अली ने कहा कि अली इस दुनिया को तीन मरतबा तलाक देता। अली का तलाक देना दलील है इस बात की कि यह दुनिया औरत है।
कहा पस्त गिरी हुई औरत जिसे दुनिया कहते हैं, है ना, ये लफ्ज है दना। तो अब इन माना से, यानी ये डिक्शनरी है, ये डिक्शनरी, इन माना से दना को लिया गया कि कोई नीचे आकर किसी के करीब आ जाए, उसे कहते हैं दना, या किसी के करीब चले जाए उसे भी कहते हैं दना। तो अब ये क्या है दना? कहा कि अब माना तो नीचे के आ गए, तो वैसे ही डिस्टेंस तय करते हुए किसी के करीब आ जाना उसे कहते हैं दना। तो अल्लाह के रसूल की हयात में एक मरतबा, यानी जो कुरान में जिक्र हुआ, वैसे तो कई रिवायात आपको मिलते हैं, लेकिन जो कुरान की रसूल किसी के करीब गया, क्या बात है कि जिस वक्त कुरान ने कहा और सूरह अन-नज्म इरशाद हुआ, वह हुआ बिल उफ़ुक़िल आला, और जो है ना आपकी सूरह नज्म, वह हुआ बिल उफ़ुक़िल आला सुम्म दना फतदल्ला वकाना खाबा खौसैने औ अदना। यानी मेराज रसूल का तस्करा चला और कुरान ने कहा कि वो जाते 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 वह हुआ बिल उफ़ुक़िल आला, अब कहाँ चले गए, होते होते ऐसी जगह चले गए जिसे कहा उफ़ुक़े आला। उफ़ुक़े आला मतलब जहाँ कायनात ख़त्म हुई, एक मंजिल कि जहाँ कायनात ख़त्म हो गई, मौजूदात वजूद इन सारी चीज़ों का तसव्वुर ख़त्म हो गया और अब दरबार तौहीद शुरू हो गया, उसकी लाहूतियत, उसकी हाहूतियत, उसकी वहदानियत और समदियत का समा शुरू हो गया और अब रसूल, अल्लाह का रसूल उस मंजिल में दाखिल हो गया, वह हुआ बिल उफ़ुक़िल आला। और उसके बाद कहा सुम्म दना फतदल्ला, और फिर उसके बाद और करीब गया और उससे बहुत करीब चला गया, फकाना खाबा खौसैन औ अदना, और इतना करीब चला गया कि जैसे बस दो कमानों का फासला हो या उससे भी कम हो। तो अब मेराज का ये तस्करा जब कुरान में बयान हुआ तो बंदों ने पूछा या रसूल अल्लाह आप गए कहाँ थे, कि जहाँ कुरान कह रहा है कि करीब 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 चले गए, क्योंकि तौहीद ने तो यही बताया कि ना उससे करीब जाया जा सकता है ना उससे दूर जाया जा सकता। तो हमें ये बताइए कि किसकी खुरबत मुलाकात रब के बराबर है और मेराज में किसके पास होकर आए हैं। रसूल ने कहा कि मेराज में हर सिमत हर जहाँ जहाँ मैंने रुख किया सिवाय अली के और किसी को नहीं पाया। दना फतदल्ला फकान खाब खौसैन औ अदना, यानी वो और करीब गए और आगे बढ़ गए, खाब खौसैन की मंजिल पर पहुंच गए। रसूल आजम ने कहा कि कोई नहीं, उसके करीब कैसे जाएं, वो है ही नहीं कहीं का। फिर उसकी खुरबत का, उसकी खुरबत का मतलब है वो ज़ात जिसे उसने अपना मकाम मता किया है, जो मकाम तौहीद का जानशीन है। अली मकाम तौहीद का फ़र्द है, अली मकाम तौहीद की ज़ात है। यानी ये कोई ख्याल नहीं है, ये मौलाए कायनात की ज़्यारत आपकी खिदमत में हालांकि अर्ज़ हुआ लेकिन याद दहानी के लिए कि सातवीं ज़्यारत अमीरुल मोमिनीन जो बंदा पढ़ता है
और नजफ़ में जब ज़ियारत के लिए जाता है कोई ज़ायर, तो उस वक्त तालीम है कि जैसे ही हरम में दाखिल हो, यानी वो सरज़मीन जहाँ मौला का रोज़ा है, जैसे ही उस सरज़मीन में दाखिल हो तो वहाँ खड़े होकर ये पढ़ो उस ज़ियारत के जुमले कि अल्लाहुम्मा हाज़ल मकामो मकामुक, वहाँ का ये जुमला है कि ज़ाहिर कहता है कि ऐ मेरे परवरदिगार, ये मकाम तेरा मकाम है, ये रोज़ा तेरा रोज़ा है। यानी अर्श खुदा के, जो खुदा का अर्श है, वहाँ रसूल को जो बैठा हुआ नज़र आया वो अली की ज़ात है, अली साहेब मकाम तौहीद, अली साहेब मकाम ला इलाहा इल्लल्लाह, अली साहेब मकाम खुल हो अल्लाहु अहद, अली साहेब, आप सलामत, अली साहेब मकाम इन्नमा अम्रुहु इज़ा अराद शैअन यकूल लहु कुन फयकून, अली साहेब मकाम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तौहीद सिवाय अली के क्या है, तौहीद अली के सिवाय क्या है। तो आपका जज्बा बहरहाल सलामत रहे। ये तीन मिसरे हुए, हालांकि इसके बाद वाले भी, क्या क़यामत खेज़ अल्फाज है, कुमैल की तकदीर को क्या कहे, हज़ारों सलाम के अली ने ऐसी मौजिज़नुमा दुआ कुमैल के हवाले की, क्या जुमले, और कुमैल की मंजिल और दिल में नूर उस रात के बाद, यानी शब बारात थी वो 14 शाबान और दूसरी सुबह 15 शाबान की मुक़द्दस मुबारक सुबह, और रात में अली ने ये चीज़ तोहफे में दे दी, और जो सुबह नमोदार हुई तो कुमैल ने अपने आप को किसी और ही मंजिल पर पाया कि अली ने क्या अजीम तोहफा दिया। अली ने कहा कुमैल इसे सब तक पहुंचाओ, फरामोश न करना, जहां मुमकिन हो वहां पढ़ना। हर चीज़ के लिए उसमें आपकी खिदमत में वो मजलिस में जो मुल्ला रज़ी के अलावा में जो हुई, वहाँ पे भी अर्ज़ किया था, इसमें आफात बलाइयात जादू वगैरह जो कुछ भी होता है, इन सब के अलावा वबा के भी तज़किरा, जो आखिर में आप जाते जाते कि भैया मन इस्म हो दवा व ज़िक्र हो शिफा व ताअत हो गिनन, तो आपकी खिदमत में वहाँ भी अर्ज़ किया, कहा गया कुमैल देखो उसका नाम दवा है, उसका जिक्र शिफा है, आपकी खिदमत में वाज़े हो गया कि उसका जिक्र अली है, उसका नाम भी अली है। तो अली ने बात वाज़े की, कुमैल देखो जब बीमार हो जाओ या बीमारियां तुम्हें घेर लें, तो उस वक्त अल्लाह के नाम की दवा लो और अल्लाह के जिक्र से शिफा लो। और अजीब ईमान की बातें करने वाले आपको दुनिया में लोग मिले हैं कि मजलिस का तस्करा चला लेकिन डर कर घरों में बैठे, कहा क्यों नहीं, कहा हम नहीं आना चाहते हैं, लोगों के दरमियान में ये वबा फैली हुई, कब वबा फैली हुई है तो आप यहाँ वहाँ ना जाइए जहाँ जाया करते हैं, यह हुसैन की मजलिस है, यहाँ आने के लिए क्या सोच रहे भाई, ये वबाएं ये परेशानियाँ ये बलायात ये सारी चीज़ें वहाँ ख़त्म हो गई, सुम्मा दना फतदल्ला फकाना खाब हुसैन और अदना, जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह इससे आगे नहीं जा सकता, जब सैयदुल मलाइका वहाँ रुका हुआ है तो वबा क्या दाखिल होकर आए। भाई बीमारी और वबा ये सारी चीज़ें आपको दुनिया में मिलेंगी, लेकिन मजलिस में नहीं। दुआए कुमैल में अली ने बताया या मन इस्म हो दवा व ज़िक्र हो शिफा, कुमैल तुम समझते हो ये चीज़ें जो तुम खाते हो ये दवा है, दवा तो उसका नाम है कुमैल, जिसने उन चीज़ों में तुम्हें सेहत देने की सलाहियत रखी है, व ज़िक्र हो शिफा, और उसका तस्करा शिफा है कुमैल, उसके ज़िक्र से बीमार को शिफा मिलती है,
है ना दुआए कुमैल, तो मतलब दुआए कुमैल पढ़ेंगे भी और इस पर यकीन भी नहीं रखेंगे। अरे क्या कहने भाई, वाह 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 वाह, तो फिर दुआए कुमैल आप पढ़ क्यों रहे हैं? तो हमें ये पता चला कि एक और वबा चली कि जहाँ इंसान को लालची बनाया जा रहा है कि ये दुआ पढ़िए, ये दुआ पढ़िए, ये दुआ पढ़िए, आपको कार मिल जाएगी, जायदाद मिल जाएगी, घर मिल जाएगी, सारी दुआया कलेमात दुनिया की किसी चीज को हासिल करने के लिए नहीं है। दुआ कोई बंदा पढ़ता है इसीलिए कि दरबारे खुदा से उसे मारिफत हासिल हो। आप लोगों को दुआ सिखा सिखा कर दुनियावी चीजें मंगवा रहे हैं और सारे दीन की इज्जत और आबरू को खराब कर दिया, इस्लाम को मजाक बना दिया। ज़ियारत आशूरा कहाँ और मेरी ज़रूरतें कहाँ? क्या ताल्लुक मेरी दुनियावी ज़रूरतों का ज़ियारत आशूरा से? आप हुसैन के मसाइब का जिक्र करके, हुसैन के मुसीबतों का तस्करा करके अपने लिए दौलत मांगेंगे? इतना मेयार दीन का गिरा दिया आपने और लोग चले कि भाई ये पढ़ेंगे ये पढ़ेंगे। तो ऐसा पढ़ने वाले अगर कोई दुआए कुमैल हो तो वो लाख कहते रहे या मलिस्मो दवा व जिक्र हो शिफा, वबा आएगी उन्हें लेकर चले जाएगी, क्योंकि ये मंजिल यकीन है। जिसे यकीन हो उसकी हिफाजत करेगा खुदा। ये लालची लोग जो अपने फायदे के लिए दुआ पढ़ते हैं उनकी हिफाजत क्यों करेगा? वैसे भी मौत तो बरहक है, आज बचेंगे तो कल मरेंगे, कब तक जी लेंगे बताओ? तो डर किस बात का? घर में बैठे रहकर मजलिस हुसैन से दूर दुनियावी हालात में जीना अच्छा है या हुसैन के फर्श पर आकर हालत मजलिस में मर जाना अच्छा? क्या अच्छा? खुदा की पनाह वैसी जिंदगी से कि जो इंसान को अपने बिस्तर पर दुनियादार बना दे, और अल्लाह के दरबार में दुआ है उस मौत के खातिर कि जो मोहब्बत हुसैन में उसकी राह में चलते हुए आ जाए। तो ये तो सुनहरा मौका है कि जहाँ अल्लाह बंदों को आजमा रहा है और ऐसे मौके पर लोग डर कर भाग गए। देखिए दीन ईमान इसका नाम नहीं है, दीन यानी मंजिल यकीन। उस मंजिल यकीन से अली ने कुमैल को कहा या मनिस्म हो दवा व जिक्र हो शिफा, कुमैल उसके तस्करे में मसरूफ रहो ताकि तुम्हें शिफा मिले। और जिस्म का बीमार होना तो कुछ नहीं है, रूह अगर बीमार हो जाए तो क्या करेंगे? दिल अगर बीमार हो जाए तो क्या करें? अली का जिक्र सिर्फ जिस्म की दवा नहीं है बल्कि जो रूह के बीमार होते हैं उन लोगों को शिफा अता करता है। ऐसे दौरे पुराशोब में आप खबरदार रहे, हर फर्द को अपने ईमान की हिफाजत करनी है। न जाने कब मौत आए और खुदा का सामना हो जाए और पता चला कि ईमान छोड़कर आ गए। हरगिज़ ऐसे नहीं है। ऐसे पुराशोब माहौल में इन मकर फरेब के की चालबाजियों से होशियार रहे। अली की मोहब्बत ऐन ईमान है, अली का तस्करा ऐन तौहीद है, अली से वाबस्तगी परवरदिगार से वाबस्तगी है। इन मकर फरेब के ख्याली बातों में न चले जाए, हर फर्द को अपने ईमान की हिफाजत कर। परवरदिगार इस जिक्र मुकद्दस इस फर्श अज़ा की अजमत के वसीले तमाम मोमिनीन मोमिनात के ईमान को महफूज रखे। बात तमाम हो गई आपकी खिदमत में। कल शहादत इमाम तकी अलैहिस्सलाम की मजलिस एक नाचीज को पढ़नी है, या किसी और मजलिस में इंशाल्लाह इसके आगे दुआए कुमैल में जिक्र कर देंगे। फ़िलहाल आपकी खिदमत में जिक्र को यहाँ रोकते हुए, वो एक बात कि जो एक मोमिन के आज़ादार की अलामत जिसे बयान किया मुर्सले आज़म ने कि हुसैन वो नाम है कि जिसके नाम ही से
उसके गरीब मजलूम होने का पता चलता। इसीलिए एक अजीब हदीस बयान की और रसूल खुदा ने फरमाया कि किसी मोमिन के सामने मेरे हुसैन का नाम नहीं आएगा मगर ये कि उसकी आंख से आंसू जारी हो जाए। कहा क्यों? कहा वो इसीलिए क्योंकि हुसैन उस मजलूम का नाम है जिस पर रोने के लिए उसके मसाइब पढ़ना जरूरी नहीं है। सिर्फ अगर नामे हुसैन ले लिया जाए तो मोमिन गिरी और जारी में मसरूफ हो जाता। क्यों? क्योंकि देखिए मसाइब के जो पहलू है, पहलुओं में मसाइब की दूर अंदेशी या दूर तक जाना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन सिर्फ एक पहलू, किसी पहलू पर अगर कोई गौर करे कि जैसे हुसैन पर यह मुसीबत है कि आलम ज़ईफ़ी में बेटे का बाप से बिछड़ जाना, या कोई इस पहलू पर गिरिया करे कि दुश्मन के नरगे में भाई की जुदाई से कमर का टूट जा, कोई इंसान कैसे रो सकता है इस कैफियत पर कि एक बाप का अपनी 3 साल की मासूम बच्ची को तमाचे खाने के लिए छोड़ कर जा। अल्लाह रे क्या कयामत के मसाइब है जब रुख्सत के लिए वक्त आखिर अहले बैत से रुख्सत के लिए हुसैन आए और सबको सलाम आखिर कहा और मैदान जंग की तरफ जाने लगे, तो वैसे में हुसैन की निगाह अपनी बेटी पर पड़ी। अल्लाह ने आपको साहिब औलाद बनाया है, एक बाप का दिल कैसा होता है बेटी के ताल्लुक से उसे नजर में रखकर यह जुमला मजलिस तमाम। बाप की निगाह अपनी 3 साल की मासूम बेटी पर पड़ी, वो मासूम बेटी के प्यास की शिद्दत की वजह से जिसका गला सूख चुका है। बाप की निगाहों के सामने वो बेटी खड़ी हुई है कि जिसके जाने के बाद उसे कभी नींद नहीं आने वाली है। कैसे कोई बाप अपनी मासूम बेटी को छोड़ कर जाए? अल्लाह रे हुसैन का कलेजा मैदान में जाने से पहले एक मर्तबा हुसैन ने चाहा कि सकीना को नींद आ जाए, बस सकीना की नींद के खातिर मजरू जिस्म लिए हुए, सारा जिस्म जो जख्मों से खुला हुआ है उस मजरू जिस्म से जलती हुई जमीन पर लेट गए कि जिस पर अगर दाना गिर जाए तो भुन जाता था, वैसी जमीन पर लेट गए। एक मर्तबा सकीना को अपने सीने पर सुलाया, कहा मेरी बेटी कुछ देर के लिए बाबा के सीने पर सोना, अब तुम्हें नींद नहीं आने वाली है। अब तो सकीना की नींद और जिंदा ने शाम के अंधेरे। बारगाह परवरदिगार में इस मुबारक व मुक़द्दस ज़िक्र आज़ादारों के गिरियों व ज़ारी की वसीले दुआ है कि तमाम साहिबान ईमान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो बीमार है परवरदिगार उन्हें जल्द अज जल्द सेहत कामिल अता फरमाए। मोमिनीन जो मखरूज़ है परवरदिगार उन सब की खर्च की अदायगी के असबाब बनाए। जो रोज़गार की तलाश में है परवरदिगार ने रोज़गार अता फरमाए। जिनके कारोबार हैं उनके कारोबार में खैर व बरकत अता हो। जो मुफलिसी और तंगदस्ती में जी रहे हैं परवरदिगार ने खुशहाली और तवंगरी अता फरमाए। नौजवान ने कौम जिनके इम्तहान हुए हैं या हो रहे हैं परवरदिगार सबको इम्तियाज़ी कामयाबी अता फरमाए। सारी सरजमीन पर अली की मोहब्बत के वज़्द ज़ुल्म व सितम का सिलसिला चल रहा है परवरदिगार,
इस ज़मीन के जिस गोशे जिस खत्े में तेरे मजहर के चाहने वाले हम सब की जान माल इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमाए, दुश्मनान अहले बैत को नीस्त नाबूद फरमाए, मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत फरमाए। एक मरतबा और आपसे इल्तिमास है कि एक सूरह फातिहा सैयद इफ्तिखार हुसैन रज़वी अलमारूफ चांद आर्टिस्ट इब्ने सैयद जव्वार हुसैन रज़वी मरहूम और तमाम मरहूम मोमिन मोमिनात के अरवाह के लिए। ताजील हो ज़हूर वली अज़्म हमें मौला के नासिरों में शुमार फरमा। एक सलवात पढ़ दीजिए।